अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों, क्या हाल चाल। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपकी सिलाई मशीन की जो है ना ये चुटकी जो है ना सुई वाली ये टूट जाए तो इसको जो है ना किस तरह बाहर निकालें। ठीक है, अभी इसकी जो है ना ये इधर से चुटकी टूट, ये हमारे पास नई चुटकी है। ठीक है, ये यहाँ से टूट गई है। ठीक है, अभी इसको जो है ना पेचकस भी नहीं लग रहा इधर से, और सुई भी टूटी है। सुई चेंज करनी है, अभी सुई चेंज ही नहीं हो रही। ठीक है, तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है, जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। जी दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। इसको इस तरह है ना भाई, अगर आप जो है ना भाई अगर ठोकर शोकर मारेंगे तो गाज टेढ़ा हो सकता है। ठीक है, तो इसका आसान हल ये है ना भाई, इसको जो है ना कोई ठोकर नहीं मारनी, किसी किस्म को जो है ना इसके साथ जो है ना छेड़छाड़ नहीं करनी। आपने इस तरह करना है भाई, ये गाज को इधर से लूज करना है। ठीक है, गाज को लूज करके चुटकी को फेर लेना आपने दूसरी तरफ। ये ठीक है, ये बारी तरफ। ठीक है, फिर आपने इस तरह करना है, इधर से जो है ना ये पेज को अंदर से फुल टाइट कर देना दोबारा। ठीक हो गया, फिर उसके बाद जो है ना हमने ये पटड़ी शटड़ी हर चीज़ पहले शटल का जो है ना ये चीज़ उतारी हुई है। उतार दें बेहतर, अगर ना भी उतारे तो कोई मसला। ये वैसे मैंने सफाई के लिए खोली हुई है ना शटल, तो हर चीज़ ये अंदर कचरा इस वजह से। अगर जो बकाया ठीक है ना मशीन सिर्फ ये है तो फिर इसको निकालने की कोई ज़रूरत नहीं। फिर आपने इस तरह करना है, पैर उतारना है और उसके बाद जो है ना ये पैर वाला जो पेच है ना इसको भी खोल लेना है। ठीक, ये ये पैर वाला पेच खोल लिया और उसके बाद जो है ना ये सुई को वाला जो है ना ऊपर टक्कर वाला जो पेच है ना गाज के अंदर छोटा पेच लगता है सुई की जिससे टाइमिंग होती है, तो इसको भी आपने खोल लेना है। ये ठीक हो गया, और उसके बाद आपने इस तरह करना है भाई, ये होता है ये जो है ना हरी ब्लेड है लोहा काटने वाला। ठीक, इसको ले लेना है और इसके पीछे जो है ना कुछ छोटा सा को कपड़ा लपेट लेना है। ठीक, ये इस तरह। ठीक, ताकि हाथ को जख्मी न करे। उसके बाद आपने इस तरह करना, इसको बिल्कुल साथ रखना है ये गाज के साथ जोड़ के। ठीक है, इधर से व्हील को भी हाथ रखना है ताकि मशीन इधर उधर फिरे नहीं। ठीक है, फिर आपने करना है इसको जो है ना ये ये गाज को फुल नीचे कर लेना। ये ठीक हो गया, ये उतर गई, ये कट गई अंदर से जो है ना इसका ये पेच कट गया अंदर से। ठीक है, और ये सुई भी हमारी जो है ना टूटी हुई है बाहर निकल आई है। ठीक है, अभी इसका जो है ना आपने इस तरह करना है भाई, यहाँ से ही जो है ना गाज को फेर देना है जिस तरह पहले था। गाज को सीधा कर लेना।
सीधे कर। ये देख लो, अगर ऊंचा हो गया है, मिसाल है फिरने से अगर ऊंचा होता है तो फिर जो है ना इसको थोड़ा सा नीचे कर, लेकिन ये हमारा उसी जगह पे ही है। ठीक है, उसके बाद जो है ना ये टक्कर वाला पेच लगाने। ठीक, और उसके बाद जो है ना ये नई चुटकी लगा देनी है। ठीक, इसके साथ ये है ना, ये चुटकी तो वैसे भी निकालनी थी क्योंकि टूट गई है इस वजह से, तो गज को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। ठीक है, गज आपका वही चल सकता है। ये सुई लगाएंगे बेहतरीन चलेगी। ठीक, ठीक है। उम्मीद करता हूँ सब दोस्तों को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहले पहुँच सके। वस्सलाम।